हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। खुशामदीद कहता हूँ मैं आपको फिर से अपने चैनल पर। दोस्तों आज आपके लिए एक मैं मोबाइल फ़ोन लाया हूँ, नोकिया 230। बहुत ही ज़बरदस्त सेट है और इसका आप शेप भी देख सकते हैं। मैंने इसको अनबॉक्स कर लिया है और इसकी मैं आपको दिखाता हूँ हेडफोन जो हर मोबाइल में होता है और इसमें भी होता है। और इसका आप देख सकते हैं चार्जर, ज़बरदस्त चीज़ है। चार्जर भी बिल्कुल ही ओरिजिनल है। मैं आपको क्लोज करके दिखाता हूँ इसका चार्जर वगैरह, बहुत ही अच्छी चीज़ है। इसकी बैटरी टाइमिंग बहुत ही ज़बरदस्त है, 2 से 3 दिन निकाल लेता है और अच्छी शेप में है। जब भी सेट लेना हो तो कीबोर्ड में ये सेट लें, ये बेहतरीन सेट है क्योंकि मैंने ये बाय किया है। और इसके आप डॉक्यूमेंट्स भी देख सकते हैं, इसमें तरीक़ेकार भी दिखाते हैं कि कैसे यूज़ करना है, क्या करना है। इसकी गारंटी वगैरह भी है। एक होता है नॉन गारंटी में, एक होता है गारंटी में। एक मोबाइल की शेप होती है, एक देते हैं वारंटी कार्ड के बगैर और एक देते हैं वारंटी कार्ड में। तो मैंने ये लिया है वारंटी कार्ड वाला और इसको मैं अब ओपन करने लगा हूँ। आप इसकी शेप भी देख सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त है। इसका बैक कैमरा भी है और फ्रंट कैमरा भी है। बैक कैमरे में भी फ्लैश है और फ्रंट कैमरे में भी इसके फ्लैश है। तो लिहाजा जब भी सेट लें एक अच्छी चीज़ लें जो आपके दिल में भी लगे। तो इसलिए मैंने ये मोबाइल फ़ोन अनबॉक्स किया है, ओनली फॉर आप के लिए है। ये बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। इसके आप डॉक्यूमेंट्स भी देख सकते हैं। मैंने न्यू लिया है और इसका अब क्लोज करके फोकस करके मैं आपको चार्जर भी दिखाता हूँ। ओरिजिनल चार्जर में है, बहुत ही ज़बरदस्त है। आप चार्जर को देखकर ही आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि ये अच्छी चीज़ है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। ऐसी लेटेस्ट वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर आने वाली लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुँचे। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।